क्या दिक्कत हो रहा है? अपर पोर्शन ये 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 वाला कब से दिक्कत? एक दो महीने। ठीक अलाइनमेंट तो ठीक ही है। दिक्कत नहीं है। अब पेट के बल हाथ पीछे कर लो। इधर गर्दन सीधा एकदम ढीला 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 एकदम ढीला रहे। ठीक है आया ना? ऐसे ढीला रखो। ठीक है ठीक आया। कितना जगह रखे हो? करोड़ हमारे करोड़ करोड़ ऐसे हाँ ये सही में तुमको आ रहा है। ठीक है शरीर ढीला करो। कैसा है दर्द? किसी का सही तकलीफ है? नहीं आधा सर को एक ठीक है ढीला ढीला गर्दन के साथ रखो। थोड़ा सा खुला रहेगा। ये सर ऊपर रहेगा। ठीक है ऐसे ही खड़े रहना, हिलना मत। ठीक है कोहनी अंदर रहेगा। ठीक है कोहनी सर ऊपर कोहनी अंदर, हिलना मत। ठीक हाथ नीचे कर लो। कैसा लग रहा है? मस्त लग रहा है इसमें। ठीक है अच्छा बैठ। बताओ। अच्छा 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 बात नंबर दिए तो उसको बताया नहीं हो। देखो कि कैसा है आपको? कैसा लग रहा है? ये मस्त है इसमें। सब पूरा बढ़िया है? हाँ इसमें पूरी बढ़िया ये चकरा था सब? हाँ पूरा सब बढ़िया है? हाँ सब बढ़िया है। कोई तकलीफ दिक्कत? कोई दिक्कत तो डाल के देखिए। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत शरीर को थोड़ा सा दिक्कत सब बढ़िया है? हाँ सब बढ़िया।